कोई मतलब नहीं है। अब डीजे वाले में तो 2 सेकंड 3 सेकंड वाले डाल, वीडियो दिखना चाहिए यूट्यूब ला। हाँ आपका कन वीडियो डाले हरे की के ऊंदा कम अकन डाले नहीं है बाबा। ओकर पेज केठा बने बता 12-15 पेज बने फाइन करे। अब मोर अभी 5 पेज बने, 5 पेज चोरी चंपक रहे में 8-8 मिनट 10-10 के डाला बेकार है रे बाबा। और वो कूदा डाले है ना नाच के, वो मेरा बाबा नहीं हो कुछ नहीं हो, कॉपीराइट नहीं लगे। डीजे का नाम नाचे ना रे, सिंपल में नाची ना जाओ खतरा रही है या फोन का हाथी ना लगे इसे की क्या नहीं लगे हम मैं देखे हूँ रात का। एक बार रेट चालू करवा ले तो कोई टेंशन नहीं है, पगला ते ही कूदला रखा है चाहते। हाँ कोंदा चैनल में अभी लड़की नचवा डालना रही है। हर दे शाइन मौत बढ़ाना पगला। माइक ला बंद कर देथन बाबा, हम एक अच्छे तो आधे थन गाना नहीं सुनाना चाहिए, कॉपीराइट लगा दी कन चलाना मोते आवाज है वीडियो बनना चाहिए। उड़िया कहीं के उड़िया रे, और डीजे वाले में डालूँ FM भी खत्म हुए हैं साफ का एक का 100 MB डालूँ, मतलब वही 10-15 खलना लगता है 2-2 मिनट। पूरा अगला ईदगा कॉमेडी करता तो यही झाक झाक के देखते ये है गोपाल घर के है ये वो आप मोर कॉमेडियन चलते नहीं भाना बढ़िया है बढ़िया है। अटेल ही बोलते पर ये भी है गड़ी फाई। अबे धुर रहा भाप नहीं है, घर चल दे आगे लगा रही तो तुम्हारे में गाड़ी माँ का कब है गणेश बापू